रुक जा, अब इसको कॉल करना पड़ेगा। वो लास्ट की तरफ बोल रहा था उसका कुछ नहीं यार, डिलीट कर देंगे। बड़ा घूमना फिरना पड़ा यार आने के लिए, क्योंकि पहले कभी मैं इधर आया नहीं था, फर्स्ट टाइम इधर आ रहा हूँ। हे फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डिजायर मोटरव्लॉग्स पर। तो आज मैं R15 V3 का वायरिंग चेक करने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि इसका डिस्प्ले में कुछ शो नहीं कर रहा कि सेल भी स्टार्ट नहीं हो रहा है, ऐसा कह रहा है कस्टमर। इसके घर पे ब्रेकडाउन हो गया गाड़ी में, वहीं पे जा रहा हूँ, देखूँगा गाड़ी पे कि क्या कुछ प्रॉब्लम हो गया है, क्योंकि मुझे काम करने भारी पड़ जाएगा नहीं तो। आई होप चलते हैं, फटाफट से देखते हैं क्या होता है। यही पास ही में है, मसन मुड़ा गाँव के पास, उधर जाएंगे और देखते हैं बाइक पे क्या हो रहा है क्या नहीं। या तो बैटरी भी डाउन हो सकता है, या फ्यूज वगैरह जा चुका हो सकता है, फ्यूज खराब हो सकता है, कुछ भी कह सकते हैं। अभी जाके फटाफट से चेक करूँगा तभी पता चलेगा। और जाते जाते एक बात मैं कह देता हूँ, आप अगर मेरे चैनल पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक लाइक भी कर देना। अभी चलते हैं फटाफट से। हाँ, बहुत दिन लगे यूट्यूब पे आए हुए, वीडियोस बनाते जा रहा हूँ, लेकिन सब्सक्राइब इतने बढ़ नहीं रहे मेरे, थोड़ा सा निराश हूँ इस वजह से। ऐसे ही देख के मत चले जाओ यार, थोड़ा सा सब्सक्राइब भी कर दिया करो वीडियो को। अगर कोई मैकेनिक भाई मेरे इस वीडियो को देख रहा है तो इसके लिए तो बहुत काम आएगा मेरे यूट्यूब के सारे वीडियो, क्योंकि मैं बाइक से रिलेटेड सारे वीडियो बनाता हूँ, बाइक्स के प्रॉब्लम्स के बारे में थोड़ा बहुत। चलो चलते हैं आगे। अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ आपका भी। इधर किसी की शादी हो रहा है शायद। बस पहुंचने ही वाले हैं, थोड़ा सा दूर है। मैंने कस्टमर को कहा था कि रास्ते पे खड़े रहना ताकि पता चल सके उसका घर कहाँ पे है। अगर वो मुझे फ़ोन भी करा था, कर नहीं पाया, क्योंकि मैंने फ़ोन तो अपने मोटरव्लॉग सेटअप पे लगाया हूँ और फ्लाइट मोड पे है मेरा फ़ोन, क्योंकि कॉल आएगा तो डिस्टर्ब हो जाता है ना वीडियो बना देते हैं। और आई होप की आवाज़ भी ठीक से आ रहा हो, क्योंकि माइक मिला नहीं मुझे कहाँ पर रख दिया हूँ मैं, तो हेडफोन को लगा हूँ, ईयरफोन को फिट करके हेलमेट पे जा रहा हूँ। थोड़ा सा नॉइस हो सकता है, पर क्या कर सकते हैं, एडजस्ट कर लेना। ओके, थोड़ा लास्ट की तरफ बोल रहा था, कहाँ था मुझे पता नहीं है। जाके देखता हूँ आगे लास्ट में कहाँ है इसका घर। रास्ता सब कुछ पता है मुझे यहाँ का, पर इसका घर कहाँ है मुझे वो नहीं पता। रुक जा, अब इसको कॉल करना पड़ेगा। वो लास्ट की तरफ बोल रहा था उसका घर कहाँ है, लास्ट में मुझे पता नहीं है। मैं पूरा लास्ट को आ गया हूँ, सीधा सीधा। अपने एक दोस्त से पूछ लेता हूँ, उधर आगे है, अनिल को पूछना पड़ेगा। मेरा फ़ोन तो हेलमेट पे लगा भाई, इसको कैसे फ़ोन करूँ मैं, क्या करूँ? वीडियो को थोड़ा सा ऑफ करना पड़ेगा मुझे। कहाँ होगा? चलो चलता हूँ इधर से आगे। नीचे के मोहल्ले पे बोल रहा है।
लास्ट बोला तो मैं पूरा गांव के लास्ट पे चला गया। कुछ नहीं यार, डिलीट कर देंगे। हाँ भाई वो शर्मा रहा था। अरे भाई इसको भी ब्लॉग में डालोगे क्या बोल के। बोला कि रास्ते पे ही खड़ा रहूँगा, पूरा लास्ट की तरफ बोल रहा था वो तो। ये रहा वो, बस पहुंच गया। गाड़ी कहाँ पे है मुझे नहीं पता, चलते हैं आगे। क्या करूँ, थोड़ा सा अपना लैंग्वेज भी करना पड़ता है। अभी तक पहुँच गया हूँ, देखते हैं गाड़ी पे क्या गड़बड़ी होगा। बड़ा घूमना फिरना पड़ा यार आने के लिए, क्योंकि पहले कभी मैं इधर आया नहीं था, फर्स्ट टाइम इधर आ रहा हूँ। कैमरा चालू है मेरा, चलो रिसीव कर दो। बैटरी वोल्टेज चेक करूँगा, उसका फ्यूज पे चेक करना पड़ेगा मुझे। देखो आराम से भीतर इसका डिस्प्ले वगैरह कुछ नहीं आ रहा है। साइड ऑन करने के बाद भी मेरा भाई कहा कि 2 दिन रख ज़्यादा घर पे, तो कभी से ऐसा हो गया गाड़ी बोल रहा था। मसाला फ़ोन दे दो। सो है गैस, यहाँ पे आप सब देख सकते हैं इस गाड़ी का वायरिंग को चूहे ने काट दिया है। यहाँ पे इसका फॉरेन रिले वगैरह सब कुछ का वायर उसने काट दिया। स्क्रीन से इसका वायर को काट दिया, इस वजह से चाबी ऑन करने के बाद करंट नहीं आ रहा था। तो प्रॉब्लम तो क्या मुझे पता चल चुका है। अभी मैं इसका वायरिंग कर रहा हूँ, और वायरिंग करने के बाद आपको लास्ट में दिखाऊँगा, गाड़ी को स्टार्ट करके भी दिखाऊँगा। उसका इंडिकेटर वगैरह सब कुछ मुझे अभी वायरिंग कर देना पड़ेगा। तो आप इसको ध्यान से देखिए कैसे इसको कट कर दिया चूहे ने। ये कॉमन जगह चूहा यही तरह आगे काट देता है वायरिंग, क्योंकि गाड़ी को अपने घर के अंदर रखते तो इस वजह से चूहे काट देते हैं वायरिंग जाके। सही गैस, गाड़ी का काम कंप्लीट हो गया। यहाँ पे थोड़ा सा चूहा ने काट देता वायरिंग को, इसको मैं बराबर कर दिया सब कुछ ठीक। देखो अभी चाबी ऑन कर देता हूँ, डिस्प्ले शो करने लग गया। स्टार्ट कर दूँगा गाड़ी को, हो गया गाड़ी का काम कंप्लीट। बस आज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।